الله من الشيطان، بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا، وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. لقوا يلقى سه لقي يلقى لقاء ملاقات کرنا. آمنوا ایمان سے ہے ایمان لانا. خلو کا معنی ہے تنہائی اختیار کرنا، تنہائی میں ملنا. شیاطین، یہ شیطان کی جمع ہے. شیطان، یہ شاتا یشوتو سے مشتق ہے جس کا معنی ہے دور ہونا. تو چونکہ شیطان اللہ تعالی کی رحمت سے دور ہے، اس وجہ سے اس کو شیطان کہتے ہیں. مستہزئون، مستہزئون یہ استہزاء سے ہے. استہزاء کا معنی ہے مذاق اڑانا. تو ترجمہ یہ ہوا، وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا، اور جب یہ منافقین وہ ایمان والوں سے ملتے ہیں، قَالُوا آمَنَّا، تو یہ کہتے ہیں کہ ہم ایمان لائے. وَإِذَا خَلَوْا إِلَى شَيَاطِينِهِمْ، اور جب وہ اپنے شیطانوں سے ملتے ہیں، قَالُوا إِنَّا مَعَكُمْ، تو منافقین کہتے ہیں کہ ہم تمہارے ساتھ ہیں. انما نحن مستهزئون، ہم تو مذاق کر رہے تھے. واذا خلو الى شياطينهم، جب ایمان والوں سے ملتے ہیں تو کہتے ہیں کہ ہم مومن ہیں، یعنی مومنین کے ساتھ. صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کے ساتھ جب ملتے ہیں تو ان کو یہ کہتے ہیں کہ ہم مومن ہیں. یہ اس وجہ سے تاکہ مسلمان ان کے ساتھ جنگ نہ کر سکے، قتال نہ کر سکے، اور تاکہ ان کو فوائد بھی حاصل ہو، یعنی مال غنیمت میں ان کو حصہ وغیرہ ملے. وَإِذَا خَلَوْا إِلَى شَيَاطِينِهِمْ، اور جب وہ اپنے شیاطین سے ملتے ہیں، قَالُوا إِنَّا مَعَكُمْ، تو یہ منافقین کہتے ہیں کہ ہم تمہارے ساتھ ہیں. شیاطین سے یہاں کیا مراد ہے؟ شیاطین سے مراد ان کے سردار اور بڑے جو یہود تھے. اصل میں یہ منافقین یہودیوں سے بنے تھے، تو ان کے جو بڑے ہیں یہودی، وہ مراد ہے. تو جب ان سے ملتے ہیں تو وہ یہ کہتے ہیں انما معکم، ہم تو تمہارے ساتھ ہیں. انما نحن مستهزئون، اور مسلمانوں کے ساتھ تو ہم مذاق کر رہے تھے. اللہ یستہزئ بہم ویمدہم فی طغیانہم یعمہون. یستہزئ استہزاء سے ہے مذاق کرنا. یمد مد یمد ڈھیل دینا، اس کا معنی ہے ڈھیل دینا. طغیان سرکشی کو کہتے ہیں، اور یعمہون یہ عمہون سے ہے. عمہون اور عمہ، وہ ایک ہوتی ہے آنکھوں کی بینائی اور ایک ہوتی ہے دل کی بینائی. جس کو آنکھوں کی بینائی ہو اس کو کہتے ہیں بصارت، اور دل کی بینائی ہو اس کو کہتے ہیں بصیرت. اور جب آنکھوں کی بینائی چلی جائے تو اس کو کہتے ہیں اعمیٰ، اور جب دل کی بینائی چلی جائے تو اس کو کہتے ہیں عمہن، عمہ. اسی وجہ سے قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فَإِنَّهَا لَا تَعْمَى الْأَبْصَارُ وَلَكِنْ تَعْمَى الْقُلُوبُ الَّتِي فِي الصُّدُورِ، کہ ان کی آنکھیں نابینا نہیں ہیں بلکہ
इनके वो दिल जो इनके सीनों में हैं वो अंधे हैं। तो अल्लाहु यस्तहज़िउ बिहिम, अल्लाह ताला उनके साथ मजाक फरमाते हैं। वयमुद्दुहुम फी तुगयानिहिम यामहून, और उनको ढील दे रहे हैं। फी तुगयानिहिम का ताल्लुक यामहून से है, और वो अपनी सरकशी में भटक रहे हैं, वो अपनी सरकशी में भटक रहे हैं। अल्लाहु यस्तहज़िउ बिहिम, यहाँ इस्तेहज़ा और मजाक की निस्बत अल्लाह ताला की तरफ की गई है, हालांकि अल्लाह ताला मजाक से और इस्तेहज़ा से पाक है। तो इसका जवाब यह है, या तो इससे डांट मुराद है कि जो मुनाफिकीन ने इस्तेहजा किया उस पर डांट मुराद है, हकीकी इस्तेहजा मुराद नहीं है, एक बात है। या ये सनाते मुशाकला है, यानी अल्लाह ताला का, यानी इस्तेहजा से मुराद हकीकी इस्तेहजा नहीं है, लेकिन चूंकि उन्होंने इस्तेहजा किया था तो उन्हीं के मिसल अल्फाज लाए, वरना इस इस्तेहजा से मुराद हकीकी इस्तेहजा मुराद नहीं है। जैसे कि कुरान पाक की और आयात में भी इस बात का तज़किरा है, जैसे युखादिउन अल्लाह व हुवा खादिउहुम, के मुनाफिकीन अल्लाह ताला को धोखा देते हैं और अल्लाह ताला उनको उनके लिए खादे है। तो यहाँ भी खिदा से मुराद हकीकी खिदा नहीं है। नसुल्लाह फनसियहुम, उन्होंने अल्लाह को बुला दिया तो अल्लाह ताला ने उन्हें बुला दिया। तो यहाँ भूलना ये तो ऐब है और अल्लाह ताला इसे पाक है। तो यहाँ हकीकी खिदा और हकीकी निस्यान और हकीकी इस्तेहजा मुराद नहीं है, बल्कि इससे मुराद इनका नतीजा है, क्योंकि जब उन्होंने इस्तेहजा किया तो इस इस्तेहजा पर उनको सजा मिलेगी। अल्लाहु यस्तहज़िउ बिहिम से मुराद ये है कि अल्लाह ताला उनको उनके मजाक का बदला देगा। तो हकीकी इस्तेहजा मुराद नहीं है आयत में। अल्लाहु यस्तहज़िउ बिहिम, अल्लाह ताला उनको बदला देगा, और बदला कैसे होगा? कुरान पाक में आता है, यौम यकूलुल मुनाफिकून वल मुनाफिकातु लिल्लज़ीना आमनु ज़ुरूना नक्तबिस मिन नूरिकुम क़ीला इरजिऊ वराअकुम फल्तमिसू नूरा फ़ुरिबा बैनहुम बिसूरिन लहू बाब, के क़ियामत के दिन जब मोमिनीन अपने अपने रोशनियां लेकर जा रहे होंगे, नूर लेकर जा रहे होंगे, और मुनाफिकीन के पास नूर नहीं होगा, तो ये मुनाफिकीन मोमिनीन से कहेंगे कि आप जरा ठहरो, हमें भी देखो, नक्तबिस मिन नूरिकुम, ताकि तुम्हारे रोशनी से कुछ हासिल किया जाए। तो वो कहेंगे मुसलमान कि तुम ऐसे करो कि पीछे चले जाओ, पीछे तुम्हें रोशनी मिल जाएगी। फिर क्या होगा? पीछे रोशनी मिल जाए, जब ये पीछे जाएंगे तो इनके दरमियान और रोशनी के दरमियान एक बहुत बड़ी दीवार कायम कर दी जाएगी। तो इनसे कयामत के दिन इस्तेहजा वाला मुआमला किया जाएगा, बदला दिया जाएगा। तो अल्लाहु यस्तहज़िउ बिहिम से मुराद हकीकी इस्तेहजा नहीं है, बल्कि अल्लाहु यस्तहज़िउ बिहिम से मुराद जो इन्होंने इस्तेहजा किया है उस पर बदला देना मुराद है। अल्लाहु यस्तहज़िउ बिहिम वयमुद्दुहुम फी तुगयानिहिम यअमहून, और अल्लाह ताला इनको ढील दे रहा है और वो अपनी सरकशी में भटक रहे हैं, यानी फौरन जो वो गुनाह कर रहे हैं उन पर पकड़ नहीं हो रही। इससे मुनाफिकीन को ये नहीं समझना चाहिए कि अल्लाह ताला इनसे खुश हैं, बल्कि ये अल्लाह ताला की तरफ से ढील है और कभी भी अचानक पकड़ आ सकती है। वला यहसबन्नल्लज़ीना कफरू इन्नमा नुम्ली लहुम खैरुल लिअन्फुसिहिम,
इन्नमा नुमली लहुम लियज़दादू इस्मा। अल्लाह ताला कुरान पाक में फरमाते हैं कि जो कुफर करते हैं वो हरगिज ये गुमान ना करे कि हम जो इनको डील दे रहे हैं उनके कुफर पर उनको बरवक्त सजा नहीं दे रहे, ये उनके लिए बेहतर है। ऐसी बात नहीं है, बल्कि हम ढील इस वजह से दे रहे हैं ताकि ये और मजीद गुनाह कर ले और फिर अचानक जो है इनकी पकड़ होगी। इसी वजह से जो गुनाहगार होता है उसकी एकदम ढील, एकदम पकड़ नहीं होती, अल्लाह ताला उसको ढील देते हैं। أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين। اشتروا ये اشترا سے ہے، اشترا کا معنی ہے خریدنا، الضلالة گمراہی کو کہتے ہیں اور الہدا ہدایت کو، فما ربحت، ربحت ये रबीहा यरबहु से है जिसका माना है नफा देना, तिजारत तिजारत को कहते हैं, और मुहतदीन इहतदा से है हिदायत पाना। तो तर्जमा ये हुआ उलाइकल लदीन अश्तरौ दलालत बिल हुदा, ये मुनाफिकीन वो लोग हैं जिन्होंने गुमराही को खरीदा बिल हुदा हिदायत के बदले, फमा रबिहत तिजारतुहुम लिहाजा इनकी तिजारत ने नफा नहीं दिया, वमा कानू मुहतदीन और वो हिदायत पाने, ये मुनाफिकीन हिदायत पाने वाले नहीं है। उलाइकल्लज़ीन अश्तरौ अद्दलालता बिलहुदा, यही लोग हैं कि जिन्होंने गुमराही को हिदायत के बदले खरीदा, फमा रबिहत तिजारतुहुम लिहाजा इनकी तिजारत ने नफा नहीं दिया, वमा कानू मुहतदीन और ना ही वो हिदायत पाने वाले हैं। यानी इन मुनाफिकीन ने गुमराही को हिदायत के बदले खरीदा, या तो इसका ये हकीकी माना मुराद है कि गुमराही को हिदायत के बदले खरीदा, लेकिन हजरत अब्दुल्ला इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हुमा फरमाते हैं कि हिदायत जलाला से मुराद कुफर है और हुदा से मुराद ईमान है, कि इन्होंने ईमान के बदले कुफर को खरीदा, यानी पहले ईमान लाए और फिर काफिर हुए, लेकिन इनकी तिजारत ने इनको फायदा नहीं दिया, ये बहुत घाटे वाला इन्होंने सौदा किया कि बतौरे कीमत के इन्होंने ईमान दिया और बतौरे जो चीज़ खरीदी जाती है वो कुफर लिया। इस आयत से ये मालूम होता है कि ये मुनाफिकीन ईमान लाए और फिर काफिर हुए। इसी वजह से बाद मुफस्सिरीन की राय ये भी है कि ये मुनाफिकीन ये पहले मुसलमान हुए और बाद में इन्होंने कुफर इख्तियार किया, जैसे हजरत मुजाहिद रहिमहुल्ला वो भी इसकी तफसीर यही करते हैं, आमनू सुम कफरू, कि पहले ये ईमान लाए और फिर उसकी वजह बाद में इन्होंने कुफर इख्तियार किया। मसलुहुम कमसलिल्लज़ी इस्तौक़द नारा فَلَمَّا أَضَاءَتْ مَا حَوْلَهُ ذَهَبَ اللَّهُ بِنُورِهِمْ وَتَرَكَهُمْ فِي ظُلُمَاتٍ لَّا يُبْصِرُونَ। مثل مثال کو کہتے ہیں، استوقد استوقد کا معنی ہے آگ روشن کرنا، نار آگ کو کہتے ہیں، अज़ाअत का माना है रोशन करना, और मा हौलहू, मा का माना जो, हौल का माना होता है इर्द गिर्द, ज़हाबा का माना है जाना, लेकिन यहाँ जब ज़हाबा के सिले में बा आ जाए तो इसका माना होता है ले जाना, मुतादी बन जाता है। ज़हाबल्लाहु बिनूरिहिम, नूर रोशनी को कहते हैं, तो अल्लाह ताला उनकी रोशनी को ले गया। वतरकहुम, तरका का माना है छोड़ना, जुलुमात
ये जुल्मतुन की जमा है, इसका माना है तारीकी। ला युबसिरून, नहीं देख सकते अब वो। मसलुहुम, इनकी इन मुनाफिकीन की मिसाल। का मसलिल्लज़ी इस्तौक़द नारा, उन लोग उस शख्स की तरह है। इस्तौक़द नारन, जिसने आग रोशन की। फलम्मा अदाअत मा हौलहू ज़हब अल्लाहु बिनूरिहिम व तरकहुम फी ज़ुलुमाति ला युबसिरून। बस जब आग ने उनके इर्द गिर्द को रोशन किया तो अल्लाह ताला उनकी रोशनी को ले गया। व तरकहुम फी ज़ुलुमाति ला युबसिरून, और अल्लाह ताला ने उनको ऐसी अंधेरियों में छोड़ दिया कि अब वो देख नहीं सकते। ये मुनाफिकीन की मिसाल है, मुनाफिकीन की मिसाल दी गई है कि मुनाफिकीन की मिसाल, और ये उन मुनाफिकीन की मिसाल है कि जो इस्लाम की तरफ कभी माइल हो जाते और कभी जो है वो कुफर की तरफ, जब इस्लाम की शान व शौकत को देखते थे, इस्लाम की फतुहात को देखते थे तो इस्लाम की तरफ रागिब हो जाते, और जब इस्लाम की वाइदों को सुनते थे, इस्लाम के अहकाम को जब सुनते थे तो कुफर की तरफ माइल हो जाते। तो मसलुहुम का मसलुल्लज़ी इस्तौक़द नारा, अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि इनकी मिसाल, इन मुनाफिकीन की मिसाल तो उस शख्स की है कि एक शख्स है, उसने और वो जंगल में बैठा हुआ है और उसने आग जलाई है, आग जलाई, जंगल में अंधेरा है, रात का वक्त है और उसने आग जलाई, आग की वजह से वो रोशनी हो गई। अब क्या हुआ, आग, अल्लाह ताला ने आग को बुझा दिया, अब अंधेरा ही अंधेरा है, तो जब आग बुझा दी तो बिल्कुल अंधेरा हो गया। अब ये शख्स, दूसरी बात यह है कि ये शख्स गूंगा भी है, बहरा भी है और अंधा भी है, तो इसको तो रोशनी में भी नजर नहीं आ सकता, चे जाए कि जब रोशनी खत्म हो जाए और फिर इसको नजर आए। तो मुनाफिकीन की मिसाल भी ऐसे ही है कि मुनाफिक जो होता है कि मुनाफिक ने जब वो इस्लाम का गलबा देखा तो इस्लाम की तरफ माइल हुआ, लेकिन जब उसके अहकाम सुने तो इस्लाम से फिर गया और तारीकियों में पड़ गया, यानी कुफर भी किया, निफाक भी किया और शक भी किया, तो तारीकियों में पड़ गया। अब वो इतनी तारीकियों में है, इतनी तारीकियों में है कि वो हक बात को ना सुन सकता है और ना ही हक बात को वो देख सकता है और ना ही वो हक बात को समझ सकता है। मसलुहुम का मसलिल्लज़ी इस्तौक़द नारा, उनकी मिसाल यानी मुनाफिकीन की मिसाल, का मसलिल्लज़ी इस्तौक़द नारा, उस आदमी की तरह है जिसने आग जलाई। फलम्मा अज़ाअत मा हौलहू, पर जब आग ने उसके इर्द गिर्द को रोशन कर दिया, ज़हबल्लाहु बिनूरिहिम, तो अल्लाह ताला उसकी रोशनी को ले गया। व तरकहुम फी ज़ुलुमातिन, और अल्लाह ताला ने उन्हें फी ज़ुलुमातिन, तारीकियों में छोड़ दिया, यानी मुनाफिकीन को तारीकियों में छोड़ दिया, कुफर भी कर रहे हैं, निफाक भी हो रहा है, शक भी है, अब वो देख नहीं सकते। सुम्मुम बुक्मुन उम्युन फहुम ला यर्जिउन, वो सुम कहते हैं बहरे को कि वो बहरे भी हैं, बुक्मुन और गूंगे भी हैं, बोल भी नहीं सकते, उम्युन अंधे भी हैं, तो ये मुनाफिकीन की मिसाल भी ऐसे हैं कि वो हक से बहरे हैं, हक को सुन नहीं सकते, हक से गूंगे हैं, हक को बोल नहीं सकते, हक से अंधे हैं, हक को देख नहीं सकते। तो जब इनकी यानी इल्म हासिल करने के जो जराए हैं वो ही ठीक नहीं, वो ही मफकूद है, तो अब ये हक की तरफ बिल्कुल जा ही नहीं सकते। फहुम ला यरजिउन,
तो वो लौट ही नहीं सकते अपने निफाक से इस्लाम की तरफ, वो लौट ही नहीं सकते। أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين। ये दूसरी मिसाल है मुनाफिकीन की। दूसरी मिसाल सईब, ये बारिश को कहते हैं। मिनस समा, समा आसमान को कहते हैं। जुलुमातुन, ये जुलमतुन की जमा तारीकिया। रादुन, रात कहते हैं कड़क को, बिजली की जो आवाज होती है, सूर्य रात भी इसके बारे में है, उस आवाज को रादुन कहते हैं। बर्क, जो बिजली के साथ साथ जो चमक होती है उस चमक को बर्कुन कहते हैं। बर्क, बर्क कहते हैं चमक। ये जालूना, डालना, असाबिअहुम, असाबिअ ये उस्बुअन की जमा है। उस्बुअ कहते हैं अरबी में उंगली को, यानी उंगलियां। आदान, ये भी जमा है उदुनुन की, और उदुन कहते हैं कान को। सवाइक, बिजलियां, सवाइक बिजलियां। हज़र, हज़र का माना है खौफ। अलमौत, मौत। मुहीतुन, इहाता करने वाला। काफिरीन, काफिरीन का। औ कसय्यिबिन मिनस समाई फीहि ज़ुलुमातुन व रअ्दुन व बर्क, या इन मुनाफिकीन की मिसाल आसमान से नाजिल होने वाले बारिश की तरह है। वो बारिश फीहि ज़ुलुमातुन के जिसमें अंधेरियां भी हो, वरादूं वबर्क और उसमें कड़क भी हो और चमक भी हो। यजालून असाबिअहुम फी आदानिहिम मिन अस्सवाइक हज़र अल-मौत, और वो अपनी उंगलियां डालते हैं अपने कानों में बिजलियों की वजह से, मौत के खौफ से। और अल्लाह ताला कुफार का इहाता करने वाले हैं। तो इस आयत में भी अल्लाह ताला ने मुनाफिकीन की दूसरी मिसाल दी है कि इनकी मिसाल उस शख्स की है, उस बारिश की है कि बारिश उतरे आसमान से और ऐसी बारिश हो कि उसमें तारीकी भी हो और बिजली भी चमक रही हो, बिजली कड़क भी रही हो, और फिर क्या होता है, इतनी तेज आवाज होती है कड़क की कि ये अपने कानों में उंगलियां डाल देते हैं ताकि हम फौत ना हो जाएं, और ये अपने कानों में उंगलियां डालते हैं ताकि ये समझें कि अल्लाह के हम बच जाएंगे कानों में उंगलियां डालने से, हालांकि अल्लाह ताला इस पर कादिर है कि इनको मौत दे दे। तो मुनाफिकीन की मिसाल भी ऐसी ही है कि का सईब, सईब को तशबीह दी है इस्लाम के साथ कि इस्लाम की मिसाल तो बारिश की तरह है, और इसमें क्या है, जुलुमातुन। लेकिन इन्होंने यानी कुफार ने इसमें क्या किया, जुलुमात डाले, अंधेरियां डाली, क्या यानी इस्लाम के बारे में जो है शक से काम लिया और कुफर और निफाक किया। वरादुन वबरकुन, और इस इस्लाम में रात कड़क भी है, यानी जो मुनाफिकीन और कुफार के बारे में जो वईदें आई हैं वो भी है। वबरकुन, और चमक भी है, चमक भी है, यानी इन मुनाफिकीन के दिलों में बाज़ औक़ात इस्लाम के गलबे को देखकर इस्लाम की तरफ मैलान पैदा हो जाता है, जिसको चमक से तशबीह दी। और ये जालून असाबिअहुम फी आज़ानिहिम, जब इस्लाम के अहकाम वगैरह को देखते हैं तो ये उससे रूगर्दानी करते हैं और कहते हैं कि हम बच गए, लेकिन अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि अल्लाह ताला इस बात पर कादिर है कि इनको अजाब दे दे, ये इसमें ना रहे कि हम गुनाह कर रहे हैं और अल्लाह ताला हमें अजाब नहीं दे रहा, बल्कि अल्लाह ताला इस पर कादिर है कि इनको अजाब दे दे, लेकिन अभी अल्लाह ताला इनको ढील दे रहे हैं।
अव कसय्यिब मिन अस्समा, या आसमान से उतरने वाले बारिश की तरह है इनकी मिसाल, के जिसमें जुलुमातुन अंधेरियां हो और कड़क हो और बिजली हो, या जालून असाबिआहुम, और वो अपनी उंगलियों को अपने कानों में डालते हैं बिजलियों की वजह से, मौत के खौफ से, और अल्लाह ताला कुफार का इहाता करने वाले हैं। यकादुल बर्क यख्तफु अबसारहुम कुल्लमा अदाअ लहुम मशौ फीह व इदा अज़लमा अलैहिम क़ामू वलो शाअ अल्लाहु लज़हब बिसमईहिम व अबसारहिम इन्ना अल्लाहा अला कुल्ली शैइन क़दीर। अल बर्क, ये कहते हैं चमक, चमक को बर्क कहते हैं। यख्तफु का माना है उचकना, अबसार आंखें, अबसार आंखें, कुल्लामा अज़ा का माना है रोशन करना, मशव ये मशा यमशी से है, इसका माना है चलना, पैदल चलना, अज़लमा अंधेरा करना, कामू ये क़याम से है, क़याम का माना है खड़े होना, ज़हबा का माना है ले जाना, सम कान, इन्नल्लाहा अला कुल्ली शैइन क़दीर, क़दीर का माना है कुदरत रखने वाला। तो तर्जमा ये हुआ, यकादुल बर्क यख्तफु अबसारहुम, करीब है कि बिजली उनकी आंखों को उचक ले, उनकी आंखों को उचक ले, कुल्लामा अदाअ लहुम, जब भी बिजली उनके लिए रोशनी करती है, मशौ फीही, तो वो इस रोशनी में चलने लगते हैं, वो इदा अज़लमा अलैहिम पामू, और जब अल्लाह ताला कुल्लमा अज़ा अलहुम, अज़ा का फाइल जो ज़मीर है वो अल्लाह ताला है, जब अल्लाह ताला इनके लिए रोशनी कर देते हैं, मशौ फीही, तो वो इसमें चलने लगते हैं, वो इदा अज़लमा अलैहिम कामू, और जब अल्लाह ताला इन पर अंधेरा कर देते हैं, कामू, तो वो खड़े हो जाते हैं। वलो शा अल्लाहु लज़हब बिसमईहिम व अबसारहिम, और अगर अल्लाह ताला चाहते, लज़हब बिसमईहिम, तो इनके कानों को ले जाते, इनकी कुव्वत समाअत को ख़त्म कर देते, व अबसारहिम, और उनकी आंखों को ले जाते, यानी इनकी बसारत को ख़त्म कर देते। इन्नल्लाहा अला कुल्ली शैइन क़दीर, अल्लाह ताला हर चीज़ पर कादिर है, यानी अल्लाह ताला इस बात पर कादिर है कि इनको अजाब दे दे, ये गुनाह कर रहे हैं, कुफर कर रहे हैं, निफाक कर रहे हैं, तो अल्लाह ताला फौरी सजा देने पर कादिर है, लेकिन अल्लाह ताला किसी मसलहत की वजह से इनको अजाब नहीं दे रहे, ढील दे रहे हैं ताकि ये वापस लौट आए, ये बात नहीं कि अल्लाह ताला इनको अजाब नहीं दे रहे। तो ये जो है ये सआदत मंदी की अलामत है, ऐसी बात नहीं है, बल्कि अल्लाह ताला इनको ढील दे रहे हैं। आज के लिए इतना ही काफी है, कल इंशाल्लाह या अय्युहन नासु अबुदु से पढ़ेंगे। जी कोई बात पूछनी हो किसी ने? आज क्लास कितने बजे शुरू हुई थी? मैं 8:10 पे लॉग इन करी तो शुरू हो चुकी थी। तो एक मिनट, वही टाइम है ना? आई मीन जी सॉरी जी जी मेरा जी, अच्छा वो 1 मिनट का फर्क हो गया। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम ये आयत का शान नुज़ूल और इसके मुताल्लिक है, मुनाफिकीन या कुफार के मुताल्लिक। जी, बहरहाल यहाँ चूंकि मुनाफिकीन का तज़किरा है, तो इस वजह से यहाँ मुनाफिकीन के बारे में है के मुनाफिकीन वो हक से अंधे भी हैं, बहरे भी हैं और गूंगे भी हैं, तो हक को ना देख सकते हैं, ना बोल सकते हैं और ना सुन सकते हैं,
इस वजह से वो हक की तरफ नहीं लौटते। इस तरह के मामला हमारे भी तबके में पाए जाते हैं ना, कि बाज लोग जो है हक की बातों को जानकर भी उसे पसे पुस डालकर अपनी मर्जी के मुताबिक जिंदगी को गुजारते हैं, तो क्या इस आयत का मिजाज ऐसे लोग भी होंगे? नहीं, बिल्कुल नहीं। कुरान पाक में क्या आता है, وَمَنْ يَعْشُ عَنْ ذِكْرِ الرَّحْمَنِ نُقَيِّزْ لَهُ شَيْطَانًا فَهُوَ لَهُ قَرِينٌ وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِ فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنكًا وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جس نے میرے ذکر سے اعراض کیا، یعنی ذکر سے مراد یہاں قرآن پاک ہے، جس نے میرے ذکر سے اعراض کیا، فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنكًا، تو ہم ان کی معیشت کو تنگ کر دیں گے، ان کی زندگی کو تنگ کر دیں گے۔ وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى، اور ہم قیامت کے دن اس کو اندھا اٹھائیں گے۔ تو اس سے مراد بھی کفار ہی ہیں۔ یہ مطلب نہیں کہ جو حفظ، بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ جو قرآن پاک پڑھتا ہے اور اسے بھلا دیتا ہے تو اس کو یہ سزا ملے گی، قرآن پاک یہ کہتے ہیں، حالانکہ یہ بھی کافر کے بارے میں ہے۔ تو آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ اس نے نفاق عملی کیا ہے، منافقوں والا کام کیا ہے، لیکن یہ مطلب نہیں کہ وہ بالکل منافق ہو گیا۔ اگر یہ کام کرتا ہے، حق رستے کی طرف نہیں آتا، اعمال کی طرف نہیں آتا، تو اس نے نفاق عملی کیا ہے، مرتکب کبیرہ ہے، کبیرہ گناہ کا مرتکب ہوا ہے۔ اور اہل سنت والجماعت کے نزدیک کبیرہ گناہ کا مرتکب، یعنی جو کبیرہ گناہ کرنے والا ہے، وہ اللہ تعالیٰ کی مشیت میں ہے، اللہ تعالیٰ چاہے تو معاف فرما دے قیامت کے دن، اور یعنی اگر بغیر توبہ کے مرا ہے تو اللہ تعالیٰ اپنے فضل سے چاہے تو اس کو جنت میں لے جائے، اور چاہے تو دوزخ میں ڈال دے اور گناہوں کی سزا بھگت کر جو ہے وہ جنت میں جلا جائے۔ لیکن بعض فرقے گزرے ہیں کہ جو اس کو کبیرہ گناہ کی وجہ سے وہ اسلام سے خارج قرار دیتے تھے۔